हेलो सौरभ, आज क्या करने वाले हो? आज मैं इन खिलौनों का लाइन में से निकालने वाले हैं। देखते हैं ये निकल पाते हैं क्या। इस पानी में टेस्टिंग करने वाले हो इन खिलौनों की? वाओ, इस गड्ढे में से क्या निकल जाएंगे ये खिलौने? देखते हैं निकल सकते हैं? आपको क्या लगता है? मुझे लगता है कि ये छोटे छोटे खिलौने इनमें पानी में डूब जाएंगे। ये देखो बच्चों, कितना गहरा गड्ढा है ये। सौरभ, क्या लगता है आपको? ये निकल जाएंगे। निकल जाएंगे? चलो करते हैं फिर इनकी टेस्टिंग। चलो एक एक खिलौने को चलाकर इसके अंदर से निकालते हैं। सबसे पहले हम करने वाले हैं इस ट्रक की टेस्टिंग। चलो देखते हैं ये ट्रक पानी से निकल पाता है नहीं निकल पाता। चलो चलते हैं, इसे पानी की तरफ लेके चलते हैं। ये ट्रक तो आपका आसानी से निकल गया है ना? क्या लगता है आपको? आपकी और खिलौने पानी में से निकल जाएंगे? निकल जाएंगे? चलो अगला टॉय लेके आते हैं। क्या इस पानी में से निकल पाएगा? चलो अब जेसीबी का नंबर है, क्या जेसीबी पानी में से निकल पाएगी? चलो लेके चलते हैं। सौरभ, आपकी जेसीबी भी पानी आसानी से निकल गई पानी में से। क्या लगता है आपको? आपकी और खिलौने निकल जाएंगे पानी में से? निकल जाएंगे आसानी से? चलो अब अपना आइसर ट्रैक्टर लेके आते हैं यहाँ पर। चलो देखते हैं आइसर ट्रैक्टर पानी में से निकल पाता है या नहीं निकल पाता। बच्चों, हमारा आइसर ट्रैक्टर क्या पानी में से निकल पाएगा? आप नीचे कमेंट करके बताओ। इतने हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। वाह, ये तो पूरा डूब गया था, ये भी आसानी से निकल गया। सौरभ, अच्छा क्या लगता है आपको? आपके और साधन भी यहाँ से निकल पाएंगे? चलो उनको भी ले आते हैं यहाँ पर। चलो बच्चों, अब इस पुलिस वैन की बारी है। क्या यह पानी से निकल पाएगी? चलो देखते हैं। ओ नो, ये तो पूरी डूब गई लगती है, फिर भी निकल गई। सौरभ, ये भी बहुत अच्छी गाड़ी है। चलो अब दूसरी मिनी जेसीबी लेके आते हैं यहाँ पर। क्या हमारी मिनी जेसीबी इससे निकल पाएगी? क्या लगता है आपको? निकल जाएगी? चलो उसकी भी टेस्टिंग करते हैं। चलो बच्चों, अब मिनी जेसीबी की पानी में से टेस्टिंग करते हैं, निकल पाती है या निकल नहीं पाती, देखते हैं। ओ नो, ये तो पूरी डूब गई। सौरभ, फिर भी मुझे लगता है निकल जाएगी। वाह, ये भी बहुत अच्छी है, ये भी निकल गई। अच्छा, आपने क्या बनाया यहाँ पर? फार्म हाउस है आपका? वाह बच्चों, हमारे सारे ट्रैक्टर और खिलौने गंदे भी हो गए साथ में। बच्चों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? नीचे कमेंट करके बताओ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर दो लाइक। चैनल पर नए हो चैनल को करो सब्सक्राइब। ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।